हाय दोस्तों एवरीवन, मैं आज एक नया वीडियो लेकर आया हूँ बेनिड्रिल सिरप के बारे में। बेनिड्रिल सिरप के फ़ायदे, उपयोग और बेनिफिट्स क्या है। तो बेनिड्रिल जो है कफ फार्मूला, कफ के लिए ये बहुत ही बेहतरीन डॉक्टर का सुझाया हुआ नंबर 1 ब्रांड जो है बेनिड्रिल सिरप है। ये OTC प्रोडक्ट है, ये आपको हर मेडिकल स्टोर में यह मिल जाएगा। तो इसके जो है लाभ हम समझते हैं। इसके लाभ क्या है? खांसी, सामान्य जुकाम, कॉमन कोल्ड उसको बोलते हैं, एलर्जिक, ब्रोंकाइटिस, कफ रिलीफ यानी खांसी से राहत, सांस लेने में तकलीफ और आँखों में पानी आना, ऐसी समस्या में आप बेनिड्रिल को यूज कर सकते हैं। चलिए जानते हैं बेनिड्रिल कौन सी कंपनी की बनाई हुई ब्रांड है और कितने इसकी कीमत है और यह कितने ml की यह सिरप है। तो बेनिड्रिल जो है ये बहुत ही बेहतरीन कंपनी बनाती है इसको, और ये जो है 150 ml की बोतल है और ये सर्दी, खांसी और गले में खराश जैसी समस्या में ये बहुत ही पावरफुल, इफ़ेक्टिव काम करती है। तो चलते हैं इसकी डोज के बारे में। इसे जो है आप कितनी मात्रा में पिलाते हैं, जो है छोटे बच्चे से लेके आप बड़े तक इसको पिला सकते हैं। तो इसका डोज जो है, आपके घर में छोटे बच्चे हैं, चिल्ड्रेन 2 से 5 साल के बच्चे को आप जो है हाफ चम्मच यानी जो है 2.5 ml सुबह शाम और दोपहर भी दे सकते हैं, और 6 से 12 साल के बच्चों के आप इसे 1 चम्मच यानी 5 ml करके, और 12 साल से एडल्ट के बच्चों को 12 साल से बड़े को 2 चम्मच यानी 10 ml करके 3 टाइम आप पिला सकते हैं। और ये खांसी से आपको निजात देने वाली ये बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है दोस्तों। तो ये जो है इसकी सावधानियां है, इसे क्या क्या सावधानी मतलब इसकी साइड इफ़ेक्ट हो सकती है बेनिड्रिल से। ये उच्च रक्तचाप यानी हाइपरटेंशन हो सकती है आपको, मताली, उल्टी और भूख में वृद्धि, चक्कर आना, खुजली होना, दस्त जैसी समस्या, एलर्जी होना, किडनी में स्टोन होना, कमजोरी, ये सब दुष्प्रभाव सभी लोग में अलग अलग हो सकते हैं। मतलब जिनको जो है ये प्रॉब्लम है उसको कुछ दिक्कत हो सकती है, थकान वगैरह ऐसा दुष्प्रभाव देखने को मिल सकता है। बेनिड्रिल कफ के सिरप का खुराक तो आप समझ ही गए होंगे। और दोस्तों इसको जो है फिर से मैं बता देता हूँ कि ये जो है बच्चे को 2 से 5 साल को 2.5 ml, और बच्चे 6 से 12 साल को 5 ml, और 12 साल से ऊपर 10 ml, ये 24 घंटे में 3 बार लेनी है। सावधानियाँ बहुत ही अच्छी हैं। और सिरप जो है बोरोडिल डी सिरप जो है ब्रांड कंपनी जो है वेन्यूग्राड कंपनी बनाती है। अक्सर पूछे जाने वाले सवाल यह भी है कि बेनिड्रिल का इस्तेमाल क्या गाड़ी चलाना सुरक्षित माना जाता है? नहीं, बेनिड्रिल कफ सिरप इस्तेमाल करने के बाद आप गाड़ी चलाना सुरक्षित नहीं है। इसे आप पीने के बाद आपको नींद आ सकती है। दूसरा सवाल है कि क्या गर्भावस्था में बेनिड्रिल कफ सिरप सुरक्षित माना जाता है? नहीं, गर्भावस्था में भी बेनिड्रिल कफ सिरप का इस्तेमाल करने की सलाह डॉक्टर नहीं देती है। तीसरा, आपको मैं एक और अहम सवाल बताता हूँ जो मज़ेदार है। क्या शराब के साथ इसका कोई मतलब सिरप ले सकते हैं? नहीं। हाँ, शराब के साथ आप बेनिड्रिल कफ सिरप का दुष्प्रभाव देखने को मिल जाएगा, इसलिए शराब के साथ इसे सेवन बिल्कुल नहीं करें दोस्तों। तो ठीक है, आप समझ ही गए होंगे। आपके स्वास्थ्य के लिए और जानकारियाँ हमारे चैनल में मिलते रहेंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और जो है दोस्तों के साथ शेयर करें। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। थैंक यू वेरी मच।